अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ शुएब इलेक्ट्रिक एंड 3 फेज वर्क से। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो 12 वोल्ट पर चलने वाली डीसी बलिनो मोटर सीलिंग फैन छत वाले पंखे की जगह पर कैसे लगेगी। तो व्यूअर्स, हम एक ही पैमाइश की 3 पट्टियाँ लेंगे और इन तीनों पट्टियों के जो सिरे हैं उनमें सुराख कर लेंगे। तीनों पट्टियों में सुराख करने के बाद उन्हें एक सही पैमाइश पे मोड़ लेंगे। दोनों सिरों से मोड़ लेंगे अच्छी तरह से। फिर हम एक बलिनो मोटर लेंगे। फिर एक पट्टी को हम बलिनो मोटर का जो नक्का है उसके साथ लगा देंगे नट काबले की मदद से। नट काबले की मदद से लगाने के बाद हम इसे अच्छा सा टाइट कर देंगे। तो दोस्तों, हमने एक पट्टी लगा दी है, इसी तरह हम दूसरी पट्टी भी लगाएंगे। और इसे अच्छा सा टाइट कर देंगे। तो दोस्तों, इसी तरह हम तीनों पट्टियों को लगा देंगे। तीनों पट्टियों को लगाने के बाद हम इन पट्टियों के जो सिरे हैं उनको आपस में जोड़ लेंगे और जो हमने सुराख किए थे उन सुराख में से हम एक काबला गुजार लेंगे ताकि हमारी पट्टियों के तीनों सिरे आपस में जुड़ जाएं। दोस्तों, हमने तीनों सिरे जोड़ दिए हैं। तो दोस्तों, इसके बाद हम सीलिंग फैन का डंडा लगा देंगे। एक वाशर लगाकर नट लगा देंगे और इस नट को अच्छा सा टाइट कर देंगे। तो दोस्तों, पट्टी हमने लगा दी है, तो इसके आगे हम पर लगाते हैं। तो दोस्तों, याद रहे कि शाफ्ट का जो कट है वो बिल्कुल हमारे काबले के सामने आए ताकि हमारा जो पर है ये अच्छे से कवर हो जाए और इसे अच्छा सा टाइट कर लेंगे। तो दोस्तों, पर हमने फिट कर दिए हैं, अच्छे से टाइट कर दिया। तो फिटिंग हमारी ओके है। अब हम इसे छत में लगाएंगे। तो दोस्तों, इसे हमने छत में लगा दिया और हम अब इसके कनेक्शन करेंगे। तो दोस्तों, इसके कनेक्शन हमने कर दिए। अगर आपके चक्कर उल्टे हों इसके तो आप तार चेंज कर लेना, आपके चक्कर सीधे हो जाएंगे। तो दोस्तों, इसे हम चलाते हैं। तो दोस्तों, हमारा पंखा अच्छे से चल रहा है। तो व्यूज़, बहुत ही कम खर्चे में आप इसे सीलिंग फैन की जगह पर लगा सकते हैं। तो व्यूज़, इसे आप सोलर पर भी चला सकते हैं और बिजली पर भी चला सकते हैं। बिजली पर चलाने के लिए आपको 12 वोल्ट सप्लाई लेनी पड़ेगी। 12 वोल्ट सप्लाई पर आप इसे बआसानी अच्छे से चला सकते हैं और सोलर पर भी डायरेक्ट चला सकते हैं, सोलर प्लेट के ऊपर लगा सकते हो। तो व्यूज़, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे कि एंगल का एक फ्रेम तैयार करके हम इसे बलिनो मोटर को ब्रैकेट फैन की जगह पर दीवार के ऊपर कैसे लगा सकते हैं। तो व्यूज़, उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।